हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। डेली मेडिसिन ब्लॉग चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं टोरेक कफ सिरप के बारे में। टोरेक कफ सिरप, जिसको अलविदा खांसी का यहाँ पर सैंपल दिया हुआ है, हर किसी को इसे पता होगा क्योंकि इसका प्रचार भी टीवी पर आता है। इसे टॉर्क कंपनी द्वारा बनाया जाता है टोरेक्स कफ सिरप। टोरेक्स कफ सिरप में डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 12.5 mg होता है, टर्पिन हाइड्रेट होता है 7.5 mg, अमोनियम क्लोराइड होता है 125 mg, सोडियम सिट्रेट होता है 55 mg। अब बात करते हैं इस सिरप के वर्क के बारे में, ये किस किस चीज़ में काम आता है। तो जैसे कि ये सिरप जो है एंटी एलर्जी सिरप है, तो जैसे खांसी में, सर्दी जुकाम, इसी सब चीज़ में ये सिरप आपको काम आता है। लेकिन यहाँ पर देखिए, इस सिरप को यूज़ करने से पहले किसी भी डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। जो भी आपके नज़दीकी डॉक्टर हो, बिना अपने डॉक्टर की सलाह के इस सिरप का यूज़ ना करें, नहीं तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। टोरेक कफ सिरप जो है 100 ml की बोतल में आता है। देखिए, इसका यहाँ पे वार्निंग दिया हुआ है कि इस सिरप को लेने के 4 से 6 घंटे तक आपको कोई ड्राइव वगैरह नहीं करना है, नहीं तो आपको हल्की सी नींद सी आ सकती है, जो कि इसका सिरप का आपको साइड इफेक्ट लग सकता है। अब बात करते हैं इसके मार्केट प्राइस की। टोरेक्स कफ सिरप का अभी का जो मार्केट प्राइस चल रहा है वो है आपका 118 रुपया। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर के बोतल की, इसका बोतल अंदर से कैसा रहता है। टोरेक्स कफ सिरप जो है अंदर से प्लास्टिक की बोतल में आता है, जो कि 100 ml का रहता है। इसकी पैकिंग भी बहुत अच्छी रहती है। अब बात कर लेते हैं इसके और किस किस खांसी में दिया जा सकता है, जैसे कि सूखी खांसी हो गया, काली खांसी हो गया, या फिर स्मोकिंग खांसी, जैसे कि जो सिगरेट वगैरह करता था उसको अगर खांसी होगी तो उसमें ये बढ़िया काम करता है। ये इससे कह सकते हैं कि हर तरीके की जो भी खांसी है वो हर खांसी में ये टोरेक सिरप आपका बढ़िया काम करता है। तो ये था आपका छोटा सा रिव्यू आपका टोरेक सिरप के बारे में। और जहाँ तक आपको इस सिरप को लेने की बात है, तो इस सिरप को बिना अपने डॉक्टर की सलाह के ना लें, नहीं तो आपके सेहत के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित होगा। इसका डोजेज आपके जितना डॉक्टर बोलें उतना ही लें, उससे ज़्यादा ना लें। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। थैंक यू।